نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسولنا محمد رسوله النبي الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المنتجبين وبعد فبعياذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. اللہ رب العزت کا بے پایا شکر ہے کہ اس نے پھر سے ہمیں جمعۃ المبارک میں حاضر ہو کر کچھ سننے کی توفیق عطا فرمائی، ساتھ ہی اپنی بارگاہ میں سجدہ کرنے کی توفیق عطا فرمائی. مسلمان ہونا اپنے آپ میں ایک بڑے فخر کی بات ہے، صاحب ایمان ہونا اپنے آپ میں ایک بہت بڑی دولت کی بات ہے. ہمیں یہ فخر حاصل ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں کائنات کی سب سے عظیم دولت ایمان عطا فرمایا. ایمان کے تقاضوں کو ہم پورا کریں، یہ ہماری ذمہ داری. ماہ محرم الحرام چل رہا ہے اور ہم نے اس ماہ کے حوالے سے جو ضروری محافل کرنی چاہیے تھی، الحمدللہ ہم نے ان محافل کا اہتمام کیا اور اللہ نے ان کی برکتیں بھی عطا فرمائیں. سچ تو یہ ہے کہ امام حسین کا ذکر صرف محرم کے 10 دنوں تک قید نہیں ہو سکتا، بلکہ کربلا کے بعد اگر اذانیں بلند ہو رہی ہیں، اگر سجدے ہو رہے ہیں، تو یہ صدقہ ہے امام حسین کے خون کا. اس لیے ہر لمحہ، ہر وقت، ہر ساتھ اور ہر مہینہ اور ہر دن یہ امام حسین کا صدقہ ہے، یہ ان کا احسان ہے. اس لیے مولا حسین کو صرف محرم میں یاد نہ کریں، بلکہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم مصیبت میں پھنسیں تو کربلا یاد کریں، ہمارے اوپر آزمائشیں ہوں تو ہم کربلا یاد کریں، ہمارے امتحانات ہو رہے ہوں تو ہم کربلا یاد کریں، ہم پر مشکلیں آئیں تو ہم کربلا یاد کریں، ہمارے گھر میں کوئی میت ہو جائے تو ہم کربلا یاد کریں، جوان بیٹا رخصت ہو جائے تو ہم کربلا یاد کریں، بیٹیوں کو اگر تکلیف ہو تو ہم کربلا یاد کریں. یہ کربلا ایسا ایک عظیم تاریخی سانحہ ہے کہ آپ زندگی کی تمام مشکلات کو اگر کربلا میں جا کر کے دیکھیں گے تو آپ کو اپنی مشکلیں چھوٹی اور تھوڑی نظر آنے لگیں گی. اس لیے کربلا کو یاد رکھنا بہت ضروری. پچھلے جمعے میں ہم نے خاص اور بہت ہی خاص ٹاپک پر بات کی تھی، اس حوالے سے ہم نے بتانے کی کوشش کی تھی کہ امت مسلمہ کی ذمہ داری کیا ہے. آج کا موضوع بہت اہم ہے. میں بار بار یہ کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو آپ کی ذمہ داری کا احساس دلاؤں. مسلمانوں کو اپنی ذمہ داری کا اگر احساس ہو جائے تو میں یقین سے یہ بات کہہ سکتا ہوں پھر آپ کو کسی کھمبے سے باندھ کر کے مارا نہیں جائے گا، پھر آپ سے نہیں کہا جائے گا کہ پاکستان چلے جاؤ، پھر آپ کو دشمن کی نظر سے نہیں دیکھا جائے گا، آپ کو محبت کی نظر سے دیکھا جائے گا، آپ کو پیار کی نظر سے دیکھا جائے گا. میں چاہتا ہوں کہ ذہنی تربیت ہو، سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ ہو، نفسیاتی جو بیماریاں ہمارے ذہن میں گھسی ہوئی ہیں ان بیماریوں کا پراپر علاج ہو سکے. یہ محافل اور یہ جمعے کا خطبہ اسی لیے ہم دیتے ہیں تاکہ باضابطہ آپ کی تربیت ہو سکے. آج کا موضوع بہت اہم ہے، چاہوں گا کہ وقت پر اس کو ختم کر لیا جائے. آپ وقت کی ہمیشہ قربانی دیتے ہیں، اللہ کا فضل ہے، قریب نواز کا فیضان ہے
अक्सर मस्जिदों में होता है कि लोग जब वक्त गुजरता है तो घड़ी की तरफ देखते हैं, लेकिन गरीब नवाज के फैजान से आप घड़ी की तरफ नहीं देखते, आप बातों पर ध्यान देते हैं। शायद उन बातों का असर ज्यादा है, इस वजह से आपकी तवज्जो वक्त पर नहीं जाती। लेकिन आज कोशिश मैं करूंगा कि वक्त पर बात को खत्म कर दूं, अगरचे मौजू बहुत अहम है, बहुत अच्छा है और जरूरत भी है आज की। मौजू है आज का हमारा कायनात और हमारी जिम्मेदारी। कायनात और हमारी जिम्मेदारी, बहुत आसान लहजे में बताने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो इसलिए बनाई जाती है ताकि ये एक सबक है आपको जो यहाँ दिया जा रहा है, सबक भूल जाते हैं मस्जिद से जाने के बाद, तो कभी फुर्सत मिले तो आप उस वीडियो को देख करके उस सबक को फिर रिमाइंड कर सकें। और ये सिर्फ मेरी जिम्मेदारी नहीं है, हम सब की कलेक्टिव जिम्मेदारी है, हम सब की इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि हम सब अच्छा मैसेज लोगों तक वायरल करें। बात समझ रहे हैं आप? तो जो बातें आप यहाँ सुनते हैं उसको इस अंदाज में सुने कि ये मेरे लिए सबक है जो मुझे याद करना है और इसको दूसरों तक पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी है। अब हम आज का मौजू शुरू करते हैं। मौजू बहुत अहम है, आप देखिएगा कितना अच्छा मौजू है, कायनात और हमारी जिम्मेदारी। दुनिया में और भी बहुत सारे मजाहिब हैं, अगर आप मजाहिब का मुताला करेंगे तो मजाहिब की दुनिया में कुछ मजहब की तालीमात सिर्फ इतनी है कि इबादत आपको कैसे करनी, वर्शिप आपको कैसे करनी। और मजाहिब में अगर आप देखेंगे और थोड़ा सा आगे बढ़े तो वो वर्शिप की बात करते हैं, और अगर इंसानों की बात करेंगे तो वो बस इतना बता देंगे कि अपने माँ बाप के साथ में बेटों को बेटियों को कैसे रहना चाहिए। दूसरे मजाहिब का अगर आप मुताला करें, दीगर बहुत सारे मजाहिब, बहुत सारे लॉज हैं दुनिया में, लेकिन तकरीबन तमाम मजाहिब का आप मुताला करें तो कोई वर्शिप की बात करता है, कोई त्याग की बात करता है, कोई संन्यास की बात करता है। इस तरह से अलग अलग मजाहिब है दुनिया में। हमारे मजहब ने यह कहा कि आप किसी दूसरे मजहब की बुराई ना करें, इसलिए हम बुराई नहीं करते। लेकिन ये भी एक बात हकीकत है कि जब हम सच्चाई सामने रखते हैं तो फिर हकीकत वाजिब होती है, और हम सच्चाई सामने रख रहे हैं। दूसरे मजाहिब का मामला ये है कि वो मजाहिब आपकी कुल्ली तौर से, कलेक्टिवली, इज्तिमाई तौर से आपकी हर सतह पर आपकी रहनुमाई नहीं करते। आपको त्याग कैसे हासिल करना है, आपको संन्यास कैसे लेना है, आपको निजात कैसे हासिल करनी है, आपको निर्वाण कैसे हासिल करना है, इसकी तरफ तालीम देते हैं। और आप देखें कि दूसरे मजाहिब के जो पढ़े लिखे लोग होते हैं या जो दूसरे मजाहिब के मजहबी लोग होते हैं वो अपना रिश्ता समाज से तोड़ लेते हैं, इवन उनकी अपनी कोई बाइक भी नहीं होती। हाल यह है कि वो अपने माँ बाप को छोड़ चुके होते हैं, क्यों? क्योंकि उन्हें निजात हासिल करना है, ऐसा है नहीं। उन्होंने अच्छे कपड़े भी नहीं पहने होते, वो एक ही कलर का कपड़ा पहनते हैं। ये तकरीबन तमाम मजाहिब का मामला है, इस्लाम के अलावा जितने मजाहिब हैं, कि अगर वो निजात हासिल करने की तरफ जाते हैं, निर्वाण हासिल करने की तरफ जाते हैं, तो उनको फिर दुनिया को त्याग करना होता है, दुनिया को छोड़ना होता है, वो दुनिया छोड़ देते हैं। लेकिन इस्लाम का मामला बिल्कुल अलग है। इस्लाम का मामला यह है कि इस्लाम में सोशल लॉज भी हैं, सामाजिक कानून भी हैं, फैमिली लॉज भी हैं, घरेलू कानून भी हैं, पार्लियामेंट के कानून भी हैं, आपको कारोबार कैसे करना है इसके भी कानून हैं, आपको राजनीति कैसे करनी है इसके भी कानून हैं, आपको एक सोशल मेंबर होने की हैसियत से समाज में कैसे रहना है इस्लाम इसके भी कानून आपको सिखाता है, आपके घर में होने के बाद में आपकी जिम्मेदारियां क्या हैं इस्लाम इसके बारे में भी आपको तालीम देता है। इस्लाम का मामला अलग है कि अगर आपको देखिए इतनी अहम बात है कि दूसरे मजाहिब में अगर आपको निर्वाण हासिल करना है, निजात हासिल करनी है, तो आपको दुनिया छोड़नी होगी। आप ना किसी से शादी कर सकते हैं, ना लोगों से आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, ना लोगों से आपका इंटरेक्शन होगा। लेकिन इस्लाम का मामला यह है कि आपका ईमान ही उस वक्त मुकम्मल होता है जब आप किसी खातून से शादी करते हैं। यह अहमियत है कि एक इंसान का ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक वो किसी खातून से शादी न कर ले, क्योंकि इंसान की बॉडी के भी कुछ कानून अल्लाह ने बनाए हैं। जब वो नोटिफिकेशन आता है इंसान के अंदर तो जाहिर है उसको जरूरत पड़ती है, इसलिए एक जायज रास्ता इस्लाम ने दिया। अब चूंकि उनके यहां इस पर पाबंदी ही लगा दी गई कि आप नहीं कर सकते, अगर आप इस रास्ते के मुसाफिर हैं तो आप मैरिज नहीं कर सकते, आप शादी नहीं कर सकते, आप आम लोगों
गुजार सकते। आप पाश्रमों की तारीख पता है, आए दिन आप कहानियां सुन लीजिए, आए दिन आप सुर्खियां देख लीजिए अखबारात की, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की, ऐसा है कि नहीं? हमारे यहाँ लेकिन इसका कानून की पाबंदी है, हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ तो ये है कि आपको फर्ज करार दे दिया है, जब आपकी उम्र हो जाए और फिर आपको ख्वाहिशात भी होने लगे, तब फिर आप ये ना कहें कि मुझे अल्लाह की बारगाह में बढ़ना है, मुझे निजात हासिल करनी है। आपको निजात ही तब मिलेगी जब आप एक खातून से शादी करके अपना ईमान मुकम्मल कर लें। अच्छा, ये बात जो है सिर्फ इंसानों की हद तक महदूद नहीं। चलिए मान लीजिए कि दीगर मजाहिब में, दूसरे मजाहिब में कानून बना दिया गया कि आप इंसानों के साथ में इस तरह का बर्ताव करें, इंसानों के साथ में इस तरह के ताल्लुकात रखें। लेकिन इस्लाम ने सिर्फ इंसानों तक बात को महदूद नहीं रखा। हमने कहा ना कायनात और हमारी जिम्मेदारी, तो कायनात में बड़े मोटे तौर से चार चीजें आती हैं। मोटे तौर से कायनात में यूनिवर्स एंड आवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, चार चीजें आती हैं कायनात में। मोटे तौर से अगर हम बात करें, इसमें सबसे पहले कायनात में इंसान है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की आला तरीन मखलूक है, जिसको अशरफ मखलूकात कहा जाता है। फिर इंसान के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हैवानात को पैदा किया, जानवरों को पैदा किया। अब जानवरों में और इंसानों में फर्क यह है कि इंसानों के अंदर भी ख्वाहिशात होती है, इंसान भी खाता पीता है, इंसान भी चलता फिरता है, जानवरों के अंदर भी ख्वाहिशात है, उनको भी अल्लाह ने चलने फिरने की सलाहियत दी है। मगर कुछ डिफरेंसेस हैं। फर्क यह है कि इंसान को अल्लाह ने अक्ल अता फरमाई है, जानवर को अल्लाह ने अक्ल नहीं अता फरमाई, तो यहां पर फर्क आ जाता। अब फिर थोड़ा सा और आगे बढ़े, इंसान और जानवरों को अल्लाह ने पैदा फरमाया। तीसरी चीज इस कायनात की जो बहुत अहम चीज है, वो है पेड़ पौधे, नबातात जिनको कहा जाता है। पेड़ पौधों में और जानवरों में कुछ सिमिलरिटीज हैं, कुछ डिसिमिलरिटीज हैं, कुछ फर्क हैं और कुछ बिल्कुल बुनियादी बातें जो मिलती हैं जानवरों में भी और पेड़ पौधों में भी। और वो बातें ये मिलती हैं कि जिस तरह से एक जानवर पैदा होता है, फिर बड़ा होता है और वो अपनी शक्ल पर पहुंचता है, वैसे ही एक पेड़ एक छोटा होता है, उसकी बुनियाद होती है, फिर उसकी जड़ें मजबूत होती हैं, फिर वो आगे की तरफ बढ़ता है। तो नमू में, बढ़ने में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जानवरों को और पेड़ पौधों को सेम बनाया है, लेकिन फर्क ये है कि उनको ख्वाहिशात से भी खाली रखा है, पेड़ों के अंदर ख्वाहिशात नहीं होती। तो कुछ फर्क है और कुछ बातों में इत्तेफाक है। चौथी चीज इस कायनात की जो बहुत अहम चीज है, वो है पत्थर, पहाड़। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कायनात में ये चार चीजें, बड़े मोटे तौर से हम बात करें तो ये चार चीजें बनाई। सबसे पहले इंसान, फिर दूसरी चीज हैवानात, फिर तीसरी चीज नबातात यानी पेड़ पौधे, फिर चौथी चीज ये जिमादात यानी पत्थर। और पत्थर का मामला ये है कि ना वो बढ़ता है ना वो सांस लेता है। पेड़ पौधों के बारे में आज जदीद साइंस कह रही है कि पेड़ पौधे भी आज सांस लेते हैं, लेकिन पत्थर सबसे ज्यादा डिफरेंट है कि वो सांस भी नहीं लेता, वो बढ़ता भी नहीं। अब आप देखिए कि इन चारों चीजों के ताल्लुक से इस्लाम ने कानून बनाया, चार चीजों के ताल्लुक से, इंसानों के ताल्लुक से भी, जानवरों के ताल्लुक से भी, पेड़ पौधों के हवाले से भी और पत्थरों के हवाले से। और हम अपना मुहासबा करेंगे कि हम कहां खड़े हैं, हम क्या कर रहे हैं, क्या हम अपनी जिम्मेदारी को पूरा कर रहे हैं। अब आप देखते जाइए कि जब अल्लाह ने सबसे पहले इंसान को बनाया और इंसान को सबसे आला तरीन मखलूक बनाया है, तो इंसानों में भी अब कई तरह के इंसान हैं। इंसानों की पहले बुनियादी तौर से दो किस्में हैं। एक तो वो इंसान है जो आपके मजहब के हैं, दूसरे वो इंसान है जो आपके मजहब के नहीं है। इस्लाम ने इन दोनों के ताल्लुक से आपके ऊपर जिम्मेदारियां रखी हैं। हम मुसलमान, मुसलमानों की जिम्मेदारी यह है कुंतुम खैरा उम्मा उख्रिजत लिन्नास, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, यू आर द बेस्ट कम्युनिटी इन द वर्ल्ड, दुनिया की बेहतरीन कम्युनिटी है आप, तो आपकी जिम्मेदारी है कि लोगों को सही रास्ते की तरफ बुलाना और बुराई से रोकना। तो मुसलमानों की जिम्मेदारी है, जो काम हुजूर से पहले अंबिया का था, जो जिम्मेदारी आप अलैहिस्सलाम से पहले जनाब मूसा ईसा इब्राहिम यूसुफ और इसहाक की थी, आज वो जिम्मेदारी उम्मत मुस्लिमा की हो गई है, वो मुसलमानों की जिम्मेदारी है। ये फर्ज है अल्लाह का कि इस उम्मत की जिम्मेदारी है। तो इस उम्मत का जो मामला है वो अलग है। देखिए, हमें एक टाइटल दिया गया कुरान में कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। ये कोई छोटे पांचवें की तो क्लास की किताब नहीं है कि हिंदी की कोई कविता हो, कुरान पाक जाहिर है अल्लाह का कलाम है, तो उसमें जो बात कही गई है तो बड़ी लॉजिकल है। आप सोचिए कि हमें ओहदा दिया गया कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, तो जब ओहदा बड़ा होता है, जब मनसब बड़ा होता है, तो जिम्मेदारियां भी तो बड़ी होती हैं।
जी है कि नहीं, आप लोग सुनते रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो जब ओहदा बड़ा होता है तो जिम्मेदारी भी बड़ी होती है। पुराने पाक में कहा गया कि ए नबी की बीवियों, सूरह अहज़ाब की आयत है कि ए नबी की बीवियों, खुदा ना खास्ता अगर तुमसे कोई गुनाह होता है तो तुमको दो अजाब दिए जाएंगे। क्यों? क्योंकि तुम नबी की बीवियां हो। तो नबी की बीवियां होने की वजह से अल्लाह फरमा रहा है कि दो अजाब दिए जाएंगे, क्योंकि जिम्मेदारी बड़ी है, ओहदा बड़ा है, तो फिर उसी के हिसाब से आपकी जिम्मेदारियां भी बड़ी हैं। फिर इसको बैलेंस किया अल्लाह ने, दूसरी उसमें फरमाया, दूसरी आयत में हमें या फरत बिल्कुल ना लिखा है रसूल ही खुदा मन सालिह होती है आज वहां मदद है। क्या नबी की बीवियों, अगर तुमसे कोई नेकी होती है तो फिर तुमको दो अज्र दिए जाएंगे, यानी अजाब में भी दोगुना अजाब और अज्र में भी दोगुना अज्र। क्यों? क्योंकि वो नबी की बीवियां हैं। दुनिया की तमाम खवातीन से अलग है, दुनिया की तमाम औरतों से अलग है। तो जब नबी की बीवियां हैं तो बैलेंस किया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, अजाब भी दोगुना और सवाब भी दोगुना। ये इस्लाम का उसूल है, एक ही कानून है। ऐसा नहीं है कि उस घर से आते हैं तो कानून कुछ और होगा, इस घर के हैं तो कानून कुछ और होगा। हमारे यहाँ तो जातिवाद नहीं है, हमारे यहाँ तो कास्टिस नहीं है, इस्लाम ने जनाजा निकाला इसका। ये बैलेंस किया अल्लाह के रसूल ने कुरान पाक में इन आयतों को। तो जब हम बेहतरीन उम्मत है तो हमारी जिम्मेदारी भी तो कुछ है ना। हमारी जिम्मेदारी इस कायनात को खूबसूरत बनाने की, हमारी जिम्मेदारी तमाम इंसानों में मानवता और प्रेम पैदा करने की है, हमारी जिम्मेदारी जन जन तक सही मैसेज पहुंचाने की है, हमारी जिम्मेदारी हर एक इंसान तक अल्लाह का कलमा पहुंचाने की है, हमारी जिम्मेदारी हर एक इंसान को उसकी एहसास जिम्मेदारियां दिलाने की है, हमारी जिम्मेदारी हर बेटे तक माँ बाप का एहतराम करवाने की है, हमारी जिम्मेदारी हर बाप तक उसकी जिम्मेदारी का एहसास दिलाने की है कि वो बच्चों के साथ कैसा बिहेव करे, हमारी जिम्मेदारी एक शोहर के लिए यह है कि वो अपनी बीवी के साथ कैसा ट्रीट करे, हम उसको ये बताएं, क्योंकि खैर उम्मत है। समझ रहे बात को आप? क्योंकि हम खैर उम्मत है। अब जब हमारे अपने घर के हालात बुरे होंगे तो हम कैसे दूसरे को बता पाएंगे? तो इसलिए फर्स्ट रिस्पॉन्स, पहली जिम्मेदारी तो यह है कि हम पहले अपने आप को बेहतर कर लें, और जब हम अपने आप बेहतर हो जाएंगे तो फिर पीसफुली किसी से कह भी सकते हो, कोई हमारी बात को निगलेक्ट भी नहीं करेगा। तो आप खैर उम्मत हैं, अपनी जिम्मेदारी हमारी ये है कि हम कलमा पढ़ने वालों के लिए भी बनाए गए हैं, जो कलमा नहीं पढ़ते उनके लिए भी बनाए गए हैं। तो दोनों इंसानों की जिम्मेदारी आप। अब जब इंसानों की बात हमने कर ली तो दो तकसीमें हो गई, एक वो जो आपके मजहब से ताल्लुक रखते हैं, दूसरे वो जो आपके मजहब से ताल्लुक नहीं रखते हैं। अब वो लोग जो आपके मजहब से ताल्लुक रखते हैं उनमें भी कई तरह के लोग हैं। एक तो वो हैं जिनको जिन्होंने आपको पैदा किया, यानी आपके वालिदैन। दूसरे वो हैं जो आपसे पैदा हुए, यानी आपके बच्चे और बीवी। तीसरे वो हैं जो आपके भाई बहन हैं। फिर इसी तरह से तकसीम होती चली जाती है। आप शॉपकीपर हैं या किसी शॉप के ऑनर हैं, आपके यहाँ शॉपकीपर रहते हैं, आपके यहाँ गुलाम रहते हैं, आप किसी से काम करवाते हैं, आपके दोस्त अहबाब हैं, आपकी फैमिली के दोस्त हैं, आपके बाबा के दोस्त हैं। ये तमाम चीजें फिर तकसीम होती चली जाती है। इन तमाम के हवाले से इस्लाम क्या कहता है, आइए अब एक एक मैं मिसाल देता जाऊं आपको और आप समझते रहिए। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक इंसान के ऊपर बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी ये रखी है कि आपकी बुनियादी जिम्मेदारी है कि आप अपने वालिदैन के हवाले से बेहतर सुलूक करें। और इतनी अहम बात कुरान पाक में फरमाया, अल्लाह तुशरिकू बी शैअन बिल वालिदैन इहसाना, कह लोगो अल्लाह के साथ में किसी को शरीक ना ठहराओ। यानी दुनिया का सबसे बदतरीन और सबसे बड़ा गुनाह ये शिर्क है, सबसे बदतरीन गुनाह शिर्क है, सबसे ज्यादा खतरनाक गुनाह शिर्क है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस गुनाह को बयान करवाने के बाद में फरमाया, अब वालिदैन के साथ में हुस्न सुलूक करो, वालिदैन के साथ में हुस्न सुलूक करो, फला तकुल्लहुमा उफ, उनको उफ तक ना कहो। और ये बात बड़ी अहम है। देखिए आज के माशरे में भी ये हो रहा है, ये एशिया का माहौल है, यहाँ तो खैर माँ बाप का एहतराम होता है, लेकिन फिर भी बड़े सारे नौजवान हैं जो माँ बाप को तकलीफ देते हैं, उनको घर से निकाल देते हैं, शादी होने के बाद में उनके साथ में ज्यादतियां करते हैं। मुझे यहाँ के मकामी हालात नहीं पता, लेकिन आप देखें कि जो दुनिया आप आज अपने आप को तरक्की याफ्ता कह रही है, वेस्टर्न वर्ल्ड में आप चले जाए, यूएसए में चले जाए, यूके में आप चले जाए, जिनको दुनिया ये कहती है कि ये बुलंदी और तरक्की का मेयार है, ये बहुत आगे हो गई, ये डेवलप्ड कंट्रीज हैं। आप वहां के समाज का जाकर के मुताला करें, वहां की सोसाइटी को आप जाकर के देखेंगे तो आपको मिलेगा
कि जैसे ही बेटे की शादी होती है वैसे ही वो बेटा अपने बूढ़े मां बाप को ओल्ड एज होम में छोड़ करके चला आता है। जी ऐसा है कि नहीं? वो ओल्ड एज होम में छोड़ करके चला आता है जब आप यहां रहें। आप जरा सोचे कि जिस माँ बाप ने उसको उंगली पकड़ कर चलना सिखाया था, जिन्होंने पैदा किया, जिन्होंने इस लायक बनाया कि आज वो दुनिया में तरक्की कर रहा है, जब वो अपने माँ बाप को गाड़ी से निकाल करके उस आश्रम में छोड़कर आता होगा तो क्या गुजरती होगी दिल पर? और मजबूर है, वो कुछ नहीं कर सकते क्योंकि वहां की सोसाइटी ऐसी, वहां का तो समाज ऐसा, वहां समाज में ऐसा हो ही रहा है और ये कोई नई बात नहीं है वहां के लिए। और अगर बेटा बहुत ज्यादा अच्छा हुआ भी तो वो क्या करता है, क्रिसमस पे कभी जाकर के कॉन्ग्रेचुलेशन कर दिया उसने, एक गुलदस्ता ले गया अपने बाप को जाके दे दिया, या फिर ऐसा हुआ कि उसका बर्थडे आया बाप का तो बाप को जाकर हैप्पी बर्थडे बोल दिया और एक केक ले जाकर काट दिया। ये है उसकी मान्यता, ये है प्यार, ये है प्रेम, बस इतना करता है वहां का बेटा। लेकिन ये एशिया का माहौल है, अपने यहाँ ये एशिया का माहौल है कि यहाँ आज भी बेटा अपने बाप की इज्जत करता है, एहतराम करता है, उनका पैर छूता है। और जो बेटे ऐसा नहीं करते वो जलील तरीन बेटे हैं। और ये बात याद रखिए कि आज अगर अपने बाप के साथ आप अच्छा सलूक नहीं करते तो कल आपकी औलाद भी आपके साथ उससे बुरा सलूक करेगी। इसलिए वो बेटे जो अपने बाप को गालियां देते हैं या उनकी बात को नहीं मानते या उनको उफ तक भी कहते हैं, वो इस बात को जान ले कि जो किताब आज आप लिख रहे हैं वो कल आपके बेटे आपको पढ़ करके सुनाएंगे। इसलिए जो आज लिखेंगे वही कल आपके सामने आएगा। तो पुराने पाक में तो ये बात कही गई, वबिल वालिदैन एहसाना, कि वालिदैन के साथ में एहसान उसने शुरू करो। तो आज जिन माँ बाप की आहें निकल रही हैं, जो आज माँ बाप दुखद हैं, जो आज माँ बाप तकलीफ में हैं, पुराने पाक में उन माँ बाप की तकलीफों का एहसास करते हुए 1400 साल पहले ये फरमा दिया था कि नहीं, किसी बाप के साथ में इस तरह का सलूक मत करना, माँ के साथ में इस तरह का सलूक मत करना, माँ बाप को तकलीफ मत देना। और हुजूर की इतनी अहादीस है, एक सहाबी आए हुजूर ने हुजूर से पूछा कि या रसूल अल्लाह सरहद पर लड़ाई हो रही है, जंग हो रही है और मैं जिहाद में जाना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अलग का वालिदैन, क्या तुम्हारे वालिदैन है? तो सहाबी ने कहा नाम या रसूल अल्लाह, हाँ मेरे वालिदैन है। हुजूर ने फरमाया फफी ही मां जाती, तो जाओ और अपने वालिदैन की खिदमत करो, यही तुम्हारा जिहाद है। समझ रहे हैं? आज आप अगर जिहाद करना चाहते हैं तो तलवार मत निकालिए, अपने वालिदैन की खिदमत करिए, यही सबसे बड़ा जिहाद हो जाएगा। आज ये मीडिया प्रोपेगेंडा कर रही है कि ये जिहाद जो है इस्लाम में बड़ी खतरनाक चीज है, वो जिहाद का एक एस्पेक्ट है, मैदान में जाकर के लड़ना, डिफेंसिव लड़ना, ये इस्लाम का एक एस्पेक्ट है। इंसान जब अपने अंदर की तमाम कायनात से लड़ता है और ख्वाहिशात से लड़ता है तो इस्लाम में इसको बड़ा जिहाद कहा गया है। और आज जबकि हर मुआशरे में वालिदैन की बेइज्जती और बेहतरामी हो रही है, आज जबकि हर मुआशरे के बेटे और बेटियां अपने माँ बाप को सिर्फ दौलत की नजर से देख रहे हैं कि कब ये मरे और कब इनकी दौलत हमारे हिस्से में आ जाए, तब अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि उनके वालिदैन की खिदमत करो, यही सबसे बड़ा जिहाद है। आप अहमियत को समझ रहे? माँ बाप तो सिर्फ मुसलमानों के नहीं होते ना, माँ बाप तो सबके होते हैं, सारे मजहबों के होते हैं, सारे धर्मों के होते हैं। तो आपकी जिम्मेदारी क्या बनी? अपने माँ बाप का भी एहतराम करें। और वो मोहल्ले में वो बेटा सरकश हो गया है, शराब पीने लगा है, जाकर के उसको समझाएं कि भाई माँ बाप के साथ ऐसा मत कर। और आका अलैहि सलातो वस्सलाम का अमल खुद का भी ये है कि हुजूर की अपनी वालिदा जनाबे आमना का 6 साल की उम्र में इंतकाल हुआ, हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा जब महफिल में तशरीफ लाती थी तो हुजूर खड़े होकर तो उनका इस्तकबाल करते थे, हुजूर खड़े होकर उनका इस्तकबाल करते थे और उनके बैठने के लिए अपनी चादर बिछा देते थे। आज जरा सोचें कि दुनिया में चादर का एक तार अगर कहीं होता है तो दुनिया देखने के लिए, ज्यारत के लिए तरसती है, मुंह मुबारक को देखने के लिए भीड़ लगती है। अरे वो जाते मुकद्दस जो हुजूर की कमली और हुजूर की चादर पर बैठती है उसका मकाम क्या होगा? जी ये वो मुआशरा था जो माओ को बेच दिया करता था बाजार में, लेकिन अल्लाह के रसूल मुआशरे की तरबियत फरमा रहे, समाज की तरबियत फरमा रहे कि देखो मेरा अमल ये है अपनी माँ के साथ जिन्होंने मुझे दूध पिलाया, मेरा अमल ये है कि मैं उठ करके उनका इस्तेफार करता हूँ, महफिल में आती है तो ये नहीं पूछता कि तुम क्यों आ गई यहाँ, कितनी भी कैसी भी सख्त महफिल रहे, कैसी भी खास मीटिंग रहे, मैं नहीं पूछता अपनी माँ से, जब मेरी माँ आती है तो मैं खड़े होकर इस्तकबाल करता हूँ। और हुजूर के बाबा तो दुनिया से आने से पहले रुखसत हो गए। तो
अकलीसलाम ने बड़ा प्यारा जुमला इरशाद फरमाया कि लोगो, अगर तुम चाहते हो कि मेरा एहतराम करो तो मेरी उम्मत के बुजुर्गों का एहतराम करो, मेरी उम्मत के बूढ़ों का एहतराम करो। क्या आज बूढ़े ये घुटन महसूस नहीं करते? घरों में होते हैं तो कोई पूछता नहीं है उनको, आप सारे इवेंट कर रहे होते हैं, आप सारे प्रोग्राम कर रहे होते हैं, लेकिन बूढ़ों को आप एक कुर्सी पर बैठा देते हैं, चारपाई पर बैठा देते हैं कि पापा बोलिए मत, ज्यादा जो कर रहे हैं हम कर लेंगे, अब हम बड़े हो गए हैं। क्या ऐसा नहीं करते हैं जी? क्या गुजरती होगी इन बूढ़े माँ बाप के दिल पे? वो बेबस हो गए, बेबस हो गए वो। आज अगर आपको बार बार टोकते हैं अपनी उम्र की वजह से तो दिमाग खराब होने लगता है। क्यों? इसीलिए कुरान पाक ने कहा कि जब तुम्हारे जहन में ये खराबी पैदा होने लगे कि बार बार बाबा एक ही बात को पूछते हैं, बार बार अम्मी एक ही बात को पूछती हैं, तो याद करो कमाल बयानी सगीरा, जब तुम छोटे थे और ये बाप की गोद में होते थे और पूछते थे कि बाबा ये क्या चीज है, तो बाप गाल चुनकर के बताता था बेटा चिड़िया है, फिर दोबारा पूछते थे उसी चीज को तो वो और ज्यादा मोहब्बत से बताते थे, फिर तीसरी मरतबा पूछते थे तो वो और ज्यादा मोहब्बत से बताते थे, आपसे चिढ़ते नहीं थे, वो आपके गाल पर थप्पड़ नहीं मारते थे, और उससे भी अच्छा हाल माँ का होता था। तो अगर ये बुढ़ापे में चूंकि उम्र बचपन की तरफ लौट गई है, अब अगर वो तुमसे बार बार एक ही चीज के बारे में सवाल करते हैं तो अपना बचपन याद करके इनके साथ में दहन का मामला करो। ये पूरी डिटेल्स है, पूरी तफसील है इसकी। अल्लाह के रसूल ने उम्मत को सिखाया माँ बाप का एहतराम, जिम्मेदारी अदा फरमाई आप पर कि आपके माँ बाप आपके सबके साथ सबसे ज्यादा नियमित संबंधी हैं, सबसे ज्यादा नियरिस्ट हैं आपके लिए, तो आप उनका सबसे ज्यादा एहतराम करें। अब वो लोग जिन जो आपसे पैदा हुए और जो आपके मातहत हैं, यानी आपकी बीवी और आपके बच्चे, बीवी के हवाले से देखिए दुनिया का कोई कानून नहीं बताता ये बात, और इस्लाम इतना खूबसूरत कहता है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, जो बात मर्द के लिए कही गई वही औरत के लिए भी कही गई। आज भी समाज में भेदभाव है औरत को लेकर के, आज भी ये समझा जाता है कि औरत सिर्फ किचन के लिए होती है, औरत सिर्फ रोटी के लिए होती है। अब मैं ये कानून अगर बताने लगूंगा तो शायद आज से आप किसी और रास्ते पर चले जाएंगे, लेकिन कुरान पाक ने यह कहा कि औरत और मर्द दोनों एक दूसरे के लिए लिबास है, मर्द औरत के लिए लिबास है और औरत मर्द के लिए लिबास है, कमी किसी में नहीं है। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि लोगों ये जो बीवियां हैं ना तुम्हारे घर में, ये सिर्फ खातून नहीं है, ये अल्लाह की नेमत है, ये अल्लाह की नेमत है। وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً, कि अल्लाह ने जो ये अज़दवाजी माहौल बनाया है, ये जो शादियों का और ये जो रिश्तों का ताल्लुक पैदा किया है, वो इसलिए ताकि तुम एक दूसरे को सुकून पहुंचा सको, एक दूसरे को मवद्दत और रहमत पहुंचा सको। तो ये जो बीवियां हैं, अगर बेटी रहमत होती है तो बीवी नहमत होती है, इसलिए उसका मकाम बिल्कुल कम नहीं है। ये ना समझ लेना कि वो आपके कंधों से कंधे मिलाकर नहीं चल सकती, उसका मकाम बहुत अजीम है। और हुजूर का अपना अमल क्या है? हुजूर का अपना अमल ये है, बस एक मिसाल मैं आपको दूं, हुजूर का अपना अमल ये है कि हजरत आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा जब शुरू में रुखसत होकर के हुजूर की घर पे तशरीफ लाई तो उनसे रोटी बनाना नहीं आती थी, टेढ़ी मेढ़ी हो जाती थी। आप देखिए हमारा माशरा देखें और हुजूर का माशरा देखें, अकलीसलाम ने क्या तरबियत फरमाया, आपको मर्द बनाया है तो आप अपनी मर्दानगी का मुजाहिरा करके बर्दाश्त करिए, आप चीजों को समझने की कोशिश करिए, सिखाने की कोशिश करिए। क्यों? अगर आप किसी की बेटी के साथ वैसा मामला करते हैं तो कल आपकी बेटी के साथ भी अच्छा मामला किया जाएगा। आप अलैहिस्सलाम जब ये देख रहे हैं कि थोड़ी सी रोटी इधर उधर हो जाती है, कभी जल भी जाती है, हुजूर फरमाते हैं वाह क्या खूबसूरत रोटी जी, वाह क्या खूबसूरत रोटी, बड़े मजे की रोटी है, दाल में कभी नमक भी ज्यादा हो जाता था, कभी मिर्चें ज्यादा हो जाती थी। अल्लाह के रसूल ने लोगों को अपना घर बनाना सिखाया है कि लोगों घर में रहो तो इस तरह का मामला करो कि कभी बीवी को यह एहसास ना हो जाए कि मैं अपने शोहर को खुश नहीं कर पाती। हुजूर ने घरों को बनाने के रखने के लिए यह निजाम अता फरमाया। अब जरा सोचिए कि जिस नबी के लिए जन्नत से खाना आ सकता हो वो आयशा सिद्दीका की जली हुई रोटी खाता है, तो हम हुजूर से बड़े हो गए। आज अगर ये मामला हमारे सामने होता तो तीन तलाक के मसाइल पे इस्लाम रुसवा नहीं हो रहा होता पार्लियामेंट में,
अगर ये मामला हम अपनी बच्चियों के साथ, अपनी बेटियों के साथ, अपनी बहनों के साथ, अपनी बीवियों के साथ अगर कर रहे होते तो मैं यकीन से ये बात कह सकता हूं आज परेशान ना होते, गैर मुस्लिम आपसे सीखते कि बीवियों के साथ किस तरह से रिलेशन रखा जाता है। ये कानून है बीवी के हवाले से। अब तीसरी बात कि वो आपके बच्चे, बेटों के हवाले से भी बड़ी फजीलत है, लेकिन बेटियों के हवाले से अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिसके घर में बेटी पैदा हो वो तीन काम करे, उसको अच्छी तालीम दे, उसकी अच्छी तरबियत करे और अच्छे घर में शादी कर दे, तो ये बेटी उसके लिए जन्नत का जरिया बन जाएगी। आपके घर में जो ये बच्ची खेल रही है ना, ये बच्ची नहीं है, ये जन्नत है, ये आपके लिए जन्नत है। उसको जब भी आप देखें तो मुस्कुरा करके देखें, यही मेरी निजात का जरिया है। आप उसको अच्छी तरबियत करें ताकि वो बेराहमी का शिकार ना हो, अच्छी तालीम दें ताकि जो नस्ल आगे बढ़ेगी वो तालीम याफ्ता हो, आप अच्छे घर में उसकी शादी करें ताकि कभी उसको तकलीफ ना हो। और जब ये तीनों काम कर लिए तो ये जन्नत आपकी आपको अपनी उंगली पकड़ करके लेके जाएगी। सुभान अल्लाह, समझ रहे हैं आप। तो ये बेटी के हवाले से, और आज भी देखिए जब बेटी पैदा होने को होती है तो मरवा दिया जाता है। कुरान पाक में कितना खूबसूरत बयान किया गया कि तल्लबजहू मुस्बतम व हुवा कदीम, कि जब इन लोगों के घरों में ये खबर पहुंचती है कि बेटी पैदा हुई है तो इनके चेहरे मुरझा जाते हैं। समझ रहे हैं आप, इसकी अहमियत को समझिए कि जब इनके घरों में ये खबर पहुंचती है बेटी पैदा हुई है तो चेहरे बिगड़ जाते हैं। हुजूर ने फरमाया कि बेटी चेहरा बिगाड़ने के लिए नहीं, चेहरा खुश करने के लिए आई है, ये रहमत है। तो इसलिए वो लोग बड़े मुबारकबाद हैं जो बेटियों की तरबियत कर रहे हैं। मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ जिनके घरों में बेटे नहीं है, बेटियां ही बेटियां हैं। आपके घर में एक नहीं है, अगर तीन बेटियां हैं तो तीन जन्नतें हैं। आप उनकी तरबियत करिए, खुशी से गले से लगाइए, सीने से लगाइए, उनको जितना ज्यादा प्यार कर सकते हैं करिए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेटी के नेचर में ये चीज रखी है कि बेटा माँ बाप से वो प्यार कर ही नहीं सकता जो बेटी कर सकती है। अल्लाह ने उसके सीने को इतना वसी बनाया है कि वो अपने घर में होती है तब भी उस घर को बनाने की, सवारने की कोशिश करती है, और जब अपना घर छोड़ करके दूसरे के आंगन में जाती है तब भी वो उस घर को बनाने की कोशिश करती है। इसलिए हुजूर ने बेटियों के हवाले से, अब जरा सोचे वक्त चूंकि मुख्तसर है, मैं दुश्मनों के हवाले से बताऊं, सारी दुनिया दोस्तों के हवाले से तो बात करती है, और अल्लाह के रसूल ने फरमाया बड़ा प्यारा मन बात याद आ गई तो मैं क्या देता हूँ। अकरम की बीबी हजरत खदीजतुल कुबरा का जब विसाल हो गया तो हुजूर का मामला ये था कि हुजूर एक मतलब बैठे हैं अकरम मजलिस में, कुछ खवातीन आ गई, हुजूर खड़े हो गए, इस्तकबाल किया और उनको चादर बिछा करके बिठा दिया, यहाँ बैठ जाए। जब वो खवातीन चली गई तो सहाबा ने पूछा कि या रसूलल्लाह क्या मामला था, कौन खवातीन थी, हजरत खदीजा का विसाल हो गया। हुजूर फरमाते हैं लोगों ये मेरी बीबी खदीजा की सहेलियां थी। जी मेरी बीवी खदीजा की सहेलियां थी, रही होंगी किसी जमाने में सहेलियां, लेकिन जो वसीयत है बीवी करके जाती है अगर शोहर इन बातों का ख्याल रखता है तो समाज में उससे बेहतर शोहर नहीं हो सकता। हुजूर का मामला ये था कि जब हुजूर ज़बीहा करते थे तो हजरत खदीजा के नाम से उनकी सहेलियों के घरों में गोश्त पहुंचाया करते थे। समझ रहे हैं बात को, आप देखिए कि फैमिली निजाम को हुजूर किस तरह से स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं। अगर आज ये चीजें होती हमारे माशरे में या बताया गया होता तो शायद आज भी हालात में ना होते, हमारे घरों का माहौल शायद यहाँ तक ना पहुंचता। अगर इस सलाम ने दुश्मनों के हवाले से क्या फरमाया, वला यजरिमन्ना शनानकुम अला अल्ला तअदिलू, पुराने पाक की आयत है कि किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस बात पर ना उभार दे कि तुम इतनी ज्यादा सख्ती कर जाओ कि कल अगर दोस्ती हो जाए तो फिर उससे नजरें ना मिला सको। समझ रहे हैं आप, दुश्मनी भी अगर आप किसी से कर रहे हैं तो दुश्मनी में भी इतना इंसाफ होना चाहिए, इतना बैलेंस होना चाहिए कि कल कल आपको अगर हाथ मिल जाए तो फिर एहसास ना हो कि मैंने इसको बड़ी गालियां दी थी, मैंने तो इसकी बड़ी गीबत की थी, बड़ी चुगली की थी, बड़ी यहां पर बुराइयां की थी। तो आप दुश्मनी में भी अपनी जबान को बंद कर लें, फिर कल अगर आपका हाथ मिल जाएगा तो फिर नतीजा ये होगा कि आप शर्मिंदा नहीं होंगे। इसीलिए हमारा अमल यही होना चाहिए कि हम दुश्मनों के साथ भी इस तरह का मामला करें, सर गैर मुस्लिमों के साथ, गैर मुस्लिमों पर भी हमारी जिम्मेदारी है कि हम गैर मुस्लिमों के साथ भी अच्छा सलूक करें। और मैं एक वाक्य बताता हूँ, फिर एक एक छोटी छोटी मिसाल देकर के बात खत्म करते हैं। अकल सलाम एक रास्ते से गुजरते हैं और बूढ़ी आप पर रोजाना कचरा डालती है, ये बात आपने सुनी होगी, बहुत मशहूर वाक्य, लेकिन कभी इससे मैसेज हमने नहीं लिया। अकल सलाम सैयदुल अंबिया भी हैं, अंबिया के सरदार भी और दुनिया के सबसे अजीम इंसान भी, और दो चीजें यहां से मिलती हैं, सबसे अजीम इंसान होने की और सबसे अजीम नबी होने की।
जब सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह बार बार इस रास्ते से क्यों गुजरते हैं, आप रास्ता बदल दें, आप दूसरे रास्ते से चले जाएं, तो हुजूर ने इरशाद फरमाया मेरे सहाबा मैं अपना रास्ता बदलने के लिए नहीं इनका रास्ता बदलवाने के लिए आया हूँ। तो मुसलमानों तुम्हारी भूमिका यह है कि तुम अपने आप को गुमराह करने के लिए नहीं बल्कि गुमराहों को सही रास्ते कराने के लिए आए हो। और दूसरी बात, जब सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह रास्ता छोड़ दें, तो हुजूर का वो जवाब भी बड़ा प्यारा, आप पूछने के लिए गए ना, उसे पूछने के लिए गए, क्यों नहीं, तो उसने बताया कि मैं बीमार हो गई। अकल सलाम पूछने के लिए गए, मैसेज क्या मिलता है, मैसेज ये मिलता है कि अगर किसी को कचरा डालने से, मेरे ऊपर कचरा डालने से दो लम्हों की खुशी भी मिल सकती है, तो मोहम्मद किसी के चेहरे से खुशी छीनने के लिए नहीं, खुशी देने के लिए आया। अगर आप ये खुशियां तकसीम करते हुजूर की सुन्नत पर अमल करते हुए, तो समाज दुश्मन होता आपका जी, अटके हुए ना, बहुत सारी रिचुअल्स में अटके हुए हैं, डिजिट हैं, बहुत महदूद दायरा बना लिया इस्लाम का कि बस यही इस्लाम है, इससे बाहर की अगर कोई बात करेगा तो शायद वो इस्लाम से बाहर की बात है। अब देखिए हुजूर का ये अमल, और फिर क्या हुआ, बूढ़ी ने कहा कि नबी कलमा पढ़ा दें, यही तो अमल होता है। अब दुश्मनों के साथ भी ये अमल करके देखिए और फिर देखिए कि दिल का झुकाव कैसे होता है। अब आका अलैहिस्सलाम ने इन तमाम हवालों से भी ये गुफ्तगू फरमाई। अब थोड़ा सा और आगे बढ़े, जानवरों के हवाले से बात करें कि कायनात और हमारी जिम्मेदारी में दूसरी अहम चीज जानवर है, और अल्लाह के रसूल ने फरमाया, हदीस बताई आका अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा को बनी इसराइल का वाकया सुनाया कि एक कुत्ता प्यास से तड़प रहा था, एक शख्स ने जब देखा कि वो जिस तरह से मुझे प्यास लगी थी उसको भी प्यास लगी है, उसने अपने मोजे में पानी भर करके उस कुत्ते को पिला दिया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसी वजह से उसको जन्नत अता फरमा दी। अब वो लोग जो इस तरह की बातें करते हैं, जानवरों को नहीं रखना चाहिए, इनको नहीं पालना चाहिए, इनको ये करना चाहिए, उनको वो करना चाहिए, पत्थरबाजी करते हैं, वो पता नहीं कौन सा इस्लाम पढ़ते हैं, हमारे नबी का इस्लाम कहिए। इसीलिए आपको चूंकि बुजुर्गों के यहाँ ये चीजें बड़ी मिलती हैं, बिल्लियां भी आपको मिल जाएंगी, सबका आना जाना, बकरियां भी मिल जाएंगी आपको सूफिया के यहाँ, सारी चीजें। तो जिन जानवरों को पालने का हुक्म दिया गया और इजाजत दी गई है सूफिया के यहाँ, वो तमाम चीजें मिलती है, क्योंकि सूफिया सिर्फ तकरीरें नहीं फरमाते बल्कि उनकी प्रैक्टिस भी होती है। और आज जब दुनिया से वो रुखसत हो गए तो आज तमाम जानवर आपको मिल जाएंगे वहां जी, यही अमल होता है सूफिया का। तो जानवरों के हवाले से अगर आप जानवर पर भी ज्यादती करते हैं, अगर आप उसको भी तकलीफ देते हैं, तो वो भी अल्लाह की मखलूक है, हो सकता है कि उसको तकलीफ देने की वजह से आपको जहन्नम में भी डाल दिया जाए, डाल दिया गया खातून को। अब फिर थोड़ा सा और आगे बढ़े, पेड़ पौधों के हवाले से भी इस्लाम ने जिम्मेदारी रखी मुसलमानों पर, और वो जिम्मेदारी ये है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अगर किसी इंसान ने रास्ते में एक पेड़ लगाया इसलिए कि जब यहां से लोग गुजरेंगे तो इसका साया लोगों को मिल जाएगा, इसके फल से लोग फायदा हासिल करेंगे, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि उसने दुनिया में ये पेड़ लगाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके लिए जन्नत में दरख्त लगाएगा। रास्तों के भी हुकूक और रास्ते की भी जिम्मेदारियां अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जब तुम रास्ते में बैठते हो तो पहली बात तो रास्ते में ना बैठो। तो उस जमाने में ये लोगों को परेशानी थी कि घरों में उतनी जगह नहीं होती थी कि बैठ करके बात नहीं कर सके, तो हुजूर ने फरमाया अच्छा चलो ठीक है, रास्ते में बैठते हो तो फिर रास्तों के भी कुछ हुकूक हैं, कफ्फुल अदा अनि तरीक, रास्ते से तकलीफ के चीज को हटाओ। और फिर हुजूर फरमाते हैं कि अगर कोई गुजरने वाला सलाम करता है तो उसके सलाम का जवाब दो, रद्दुस्सलाम। और हुजूर फरमाते हैं कि कद्दुल बसर, आज भी कुछ लौंडे जब यहाँ बैठे होते हैं चौराहों पर और बेटियां गुजर रही होती हैं, खवातीन गुजर रही होती हैं, तो उनके कमेंट से, उनकी छेड़खानी से डरती हैं, और हुजूर ने इरशाद फरमाया जब तुम बैठो चौराहों पर तो अपनी नजरों को नीचे झुका करके बैठो। आपको अहमियत नहीं समझ में आती, ये इस्लाम है, हुजूर ने 1450 साल पहले जो बात फरमाई थी वो आज के हमारे माशरे में बिल्कुल 110% साबित होती। तो अगर हमारे नौजवान इतने बाहया हो जाएं तो हम तो दूसरों को सुरक्षा देने वाले बन जाएं, फिर हम नहीं मारे जाएंगे किसी खंभे से बांध करके, फिर हमको नहीं फूटा जाएगा। चौथी चीज पत्थर, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि रास्ते से तकलीफ दे चीज का हटाना भी सदका है। और जब स्पेन में पादरियों का एक काफिला किसी रास्ते से गुजर रहा था तो उस पत्थर से उसको ठोकर लगी एक पादरी को और वो नीचे गिर गया, जब वो उठ रहा था तो उसने कहा कि शायद इस रास्ते से मुसलमानों का गुजर नहीं हुआ है, अगर मुसलमान यहां से गुजरे होते तो ये पत्थर रास्ते में ना पड़ा होता। समझ रहे हैं आप, ये जिम्मेदारियां हम अदा कर रहे थे कायनात के हवाले से। और आपको पता है अगर कोई दूसरे मजहब का आदमी रास्ते से इस पत्थर को हटाता है तो वह एज ए ह्यूमन बींग हटाएगा, क्योंकि वो
انسان ہے, مانو جاتی ہے, اس کو پیار ہے لوگوں سے, اور اس کے ذہن میں ایک خیال آیا کہ بھئی نہیں ہٹاؤں گا تو ہو سکتا ہے کسی انسان کو تکلیف ہو جائے. ایک دوسرے دھرم کا آدمی اگر راستے سے اس پتھر کو ہٹا رہا ہے تو صرف اس لیے کہ اس نے انسانی سطح پر سوچا, ہیومینٹی کے بیسس پہ سوچا. لیکن اگر ایک مسلمان راستے سے پتھر کو ہٹاتا ہے تو وہ صرف انسانیت کی بنیاد پر نہیں بلکہ اس کو اللہ کے رسول کا حکم ہے کہ وہ پتھر کو ضرور ہٹائے. وہ صرف انسانیت کی بنیاد پر نہیں بلکہ مسلمان ہونے کی بنیاد پر ذمہ داری ہے اس کی کہ پتھر کو دیکھ کر کے آگے نہ بڑھے بلکہ راستے سے ہٹائے. کوئی بھی تکلیف دہ چیز ہے تو اس کو راستے سے ہٹائے کہ آنے والے کسی بھی انسان کو تکلیف ہوگی. اگر یہ ہم نے اپنایا ہوتا تو میں باخدا کہہ سکتا ہوں اس بات کو کہ ہم آج یہاں نہ پہنچے ہوتے. غریب نواز نے یہی چیز اپنائی, بابا فرید نے یہی چیز اپنائی, نظام الدین نے یہی عمل اپنایا, فرید الدین نے یہی عمل اپنایا, یہی پھر علاء الدین صاحب القلیلی نے اپنایا, یہی پھر حضرت خواجہ شمع میرا نے اپنایا, یہی پھر حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز نے اپنایا, یہی پھر کبیر ولی نے اپنایا. اور دیکھتے نہیں ہوں کتنی بھیڑ لگی رہتی ہے دوسروں کی بھی. جی تو وہ صرف سجدہ نہیں کر رہے تھے بلکہ سوسائٹی میں رہنے کے ساتھ ساتھ میں یہ جو کولیکٹیو ریسپانسبلٹیز ہیں, ہر طرح کی جو ذمہ داری ہے, اس ذمہ داری کو ادا کر رہے تھے. مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ روکنے پہ لگا ہوا ہے لیکن کیا روک پائے؟ میں کہہ سکتا ہوں شیورٹی کے ساتھ میں, آپ پوری دنیا بھی لگ جائے بزرگوں کی بارگاہوں میں روکنے سے تو نہیں روک سکتی, کیونکہ جو لوگ جاتے ہیں وہ اپنے آپ نہیں جاتے, تو اللہ کے بھیجے ہوئے ہوتے ہیں. یہ جو دنیا ان سے محبت کرتی ہے وہ اپنی وجہ سے نہیں کرتی, وہ اللہ نے محبت ڈالی ہے ان دلوں میں. جو دل صاف ہوتے ہیں وہی ان کی بارگاہوں میں جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے زمین پہ رہ کر کے اپنے وجود کو اتنا پیسفل بنا دیا. ماں باپ کے ساتھ بھی اچھا سلوک, بیٹی کے ساتھ بھی اچھا سلوک, بیوی کے ساتھ بھی اچھا سلوک, مسلمانوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک, غیر مسلموں کے ساتھ بھی اچھا سلوک, پیڑ پودے بھی لگائے, جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک, پتھر بھی راستے سے ہٹائے, کسی کے راستے کا پتھر نہیں بنے. بات دیکھے ساری دنیا چھپ رہی ہے ان کے سامنے, کلمہ وہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے تھے, ہم بھی اتنا ہی پڑھتے تھے, ان کی درگاہوں پہ سب جاتے ہیں, ہمیں ہر آدمی مارنے پہ تلا ہوا ہے. بائے آپ دیکھیے ایک آخری واقعہ میں سناؤں. حضرت مکتوم سمنا سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ پیڑ کے حوالے سے, انہوں نے ہر درگاہ پہ پیڑ لگایا. اجمیر شریف میں آپ جائیں گے تو غریب نواز کے آستانے پہ بہت بڑا پیڑ ہے. اب دیکھیں کتنا خیال رکھتا ہے وہ بزرگ اس بات کا کہ وہ پیڑ کھنی کا طرف اس کو کہا جاتا ہے, اور اس کی صفت یہ ہے کہ جب وہ گاڑا جاتا ہے تو زمین میں اس کی جو جڑیں ہیں وہ سیدھی جاتی ہیں, پھیلتی نہیں ہیں. اس کی جڑیں وہ پھیلتی نہیں ہیں. آپ دیکھیں کہ اس بارے میں بھی, درختوں کی پہچان کے بارے میں بھی کتنی نالج ہے اس صوفی کو. وہ ایسا درخت لگاتے ہیں کہ وہ زمین میں جڑیں جاتی نہیں ہیں, اور انہوں نے اکثر درخت قبرستان میں لگائے یا کسی مزار پہ لگائے. اس درخت کی خاصیت یہ ہے کہ جڑ پھیلتی نہیں ہے اور اس کا سایہ بہت گھنا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے اس نے جڑ ایسی کیوں استعمال کی؟ کیونکہ جب وہ جڑ پھیلے گی تو قبرستان کے مردوں کو تکلیف ہوگی, قبرستان کے مردوں کو تکلیف ہوگی. اور اسلام نے زندوں کے لیے بھی ذمہ داریاں رکھی ہیں اور مردوں کے لیے بھی ذمہ داریاں رکھی ہیں. اللہ رب العزت میں سمجھ عطا فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. سنتیں کیا کرتے ہیں؟